दोस्तों नमस्कार। संजीवनी सर्च में आपका स्वागत है। दोस्तों, कभी आपने देखा होगा कि मौसम जैसे जैसे बदलता है, अर्थात एक मौसम दूसरे मौसम में कन्वर्ट होता है, तो हमारे शरीर में नाना प्रकार की बीमारियों का इन्फेक्शन शुरू हो जाता है। और इन्फेक्शन होने का जो कारण होता है, मानवीय शरीर एक तापमान से दूसरे तापमान में अपने आप को कन्वर्ट करता है। और ऐसे मौसम के संधि काल में हमारा शरीर भी उस मौसम को एडजस्ट करता है। और इन संधि कालों में आपने देखा है कि लोगों को फीवर है, सर्दी जुकाम खांसी प्रारंभ हो जाता है। उनमें ऐसा भी देखा होगा कि सर्दी जुकाम और खांसी में व्यक्ति अगर प्रभावित होता है तो कई दिनों तक प्रभावित रह जाता है और उसका खांसी जो है काफ़ी जिद्दी सा बन जाता है, अर्थात खांसी ठीक ही होने का नाम ही नहीं लेता। पेशेंट नाना प्रकार की दवाओं को लेता है, नाना प्रकार के काढ़े का प्रयोग करता है, फिर भी उसे राहत नहीं मिलती। दोस्तों, आज हम उसी सर्दी जुकाम और खांसी से संबंधित बीमारियों के बारे में आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने का प्रयास करने जा रहे हैं। स्क्रीन पर आप दो ऐसे सिरप को देख रहे हैं, जिसमें एक सिरप का नाम कोरेक्स है, जिसे कैंट फार्मेसी बनाती है। दूसरा है इस्टोबाल एसपीएल कंपनी बनाती है। दोस्तों, दोनों ही सिरप होम्योपैथी मेडिसिन है और दोनों का सबसे बड़ा जो खासियत है इसके लेने का तरीका, अर्थात इसको कैसे लिया जाए यही समझना है आपको। आप देखते हैं कि ये दोनों मेडिसिन, जिसमें इस्टोबाल के भीतर जो उसका मेन घटक होता है उसमें पस्टिला, र्यूमेक्स, जस्टिसिया, इपिकाक, स्पंजिया, स्टिक्टा, कोकस, ड्रोसेरा, इफेड्रा, पीपरनाइग्रम, जिंजीबर, ओस्मियम सैंक्टम ब्लाटा और बाल्सम जैसे मेडिसिन का मदर टिंचर का प्रयोग किया गया है। साथ ही साथ आप देख रहे हैं कैंट फार्मेसी के कोरेक्स सिरप में बेलाडोना, ब्रायोनिया, इपिकाक, ड्रोसेरा, सेनेगा, जस्टिसिया, ओसिमम, मेंथा, अमोनियम म्यूर व एफेड्रीन जैसे मदर टिंचर का प्रयोग किया गया है। दोस्तों, दोनों ही कप सिरप में किसी एक कप सिरप का आप यूज खांसी के लिए आप कर सकते हैं। इसमें करना क्या है कि अगर आप कोरेक्स सिरप का यूज करते हैं तो आप एक कप उबलता हुआ पानी लें। जैसे जितना गर्म चाय होता है, जैसे चाय को आप सिप करके पीते हैं, चूस चूस के पीते हैं, उसी प्रकार से इतना गर्म जल होना चाहिए। उस जल को आप एक कप पानी में ले लीजिए और एक कप पानी में लेने के बाद इसमें 2 ढक्कन कोरेक्स मेडिसिन को, कोरेक्स सिरप को आप डाल दीजिए और चम्मच से चला करके आप उसे सिप करके चूस चूस के दिन में 3 बार आपको लेना है। साथ ही साथ इसी प्रकार से इस्टोबाल सिरप को भी आप एक कप उबलते हुए पानी को ले लें, उसमें 2 ढक्कन डाल करके चम्मच से मिला करके सिप करके सुबह दोपहर शाम, अर्थात शाम का जो लेने का है प्रक्रिया, उसमें सोते वक्त आप ले सकते हैं। तो इस प्रकार से दोनों में से अगर कोई एक सिरप मिल जा रहा है तो आप ले सकते हैं। अगर आपको दोनों मिल जा रहा है तो उसमें करना क्या है कि उबलते हुए पानी 1 कप ले लीजिए, उसमें 1 ढक्कन कोरेक्स को डाल दीजिए, 1 ढक्कन इस्टोबाल को डाल दीजिए। और डालने के बाद जैसे हमने बताया है कि उबलते हुए पानी में आप 1 कप ले लीजिए, उबलते हुए पानी को दोनों को डाल दीजिए। डालने के बाद सिप करके चाय की तरह आपको चूस के पीना है। अब इसमें ध्यान देना जो है कि साथ ही साथ आपको भोजन में चावल का प्रयोग नहीं करना है। और जब भी आप पानी पिएं तो आप 1 हफ्ते या 4 दिन या 5 दिन जो भी हो, जैसा आपका खांसी हो, उस प्रकार से आपको गुनगुना पानी का ही यूज करना है। जब भी आप पानी पिएं तो गुनगुना पानी का ही यूज करें। अगर गुनगुना पानी नहीं मिलता है तो आप मिल्टन के जो बॉटल होता है उसमें गर्म करके रख लें, पानी हमेशा गर्म रहेगा, आप यूज कर सकते हैं। साथ ही साथ जो हमने बताया कि 4-5 दिन आप चावल का यूज न करें, आप पानी का गर्म ही सेवन करें, तो आप देखते हैं कि धीरे धीरे आपका कितना भी पुराना या जिद्दी खांसी हो या रात रात भर आपको बैठ के खांसना पड़ता हो, आप देखेंगे कि आपको 2 से 3 दिन तक जाते जाते आपको जैसे काफ़ी रिलीफ मिल जाएगा। और 1 हफ्ते में आप देखेंगे कि इस जिद्दी खांसी से आपको निजात मिल जाता है।
दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है और आपको लगता है कि आपके परिजन में, आपके मित्र में किसी को भी ऐसा समस्या हो रहा है, तो आप बेहिचक वीडियो को शेयर करके उनको भी जानकारी दे करके उनको भी लाभ पहुंचा सकते हैं। दोस्तों, हमारे अगर नए व्यूअर हैं तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि जैसे जैसे आपके हित से संबंधित, आपके हित में, आपके शरीर की उपयोगी अगर कोई मेडिसिन हम डालते हैं तो आपको मिलता रहे, उसकी सूचना आपको मिलती रहे और उसका लाभ आप उठाते रहें। दोस्तों, इन्हीं सारी बातों के साथ हम नए वीडियो में एक नई जानकारी लेके फिर आपके सामने प्रस्तुत होंगे। जय हिंद।